तो हेलो दोस्तों, ये लड़का तो स्टेशन के दीवालों पर पेंटिंग करके भागने लगता है। तभी स्टेशन वाले इसको देख लेते हैं और ये भागने लगता है दौड़ के तेजी से। यार दोस्तों, ये क्या दौड़ पाएगा? कभी ये स्टेशन के ऊपर, कभी ट्रेन के ऊपर भागने लगता है। यार ट्रेन के पटरियों के नीचे, कभी ऊपर दौड़ रहा है। क्या वे लोग इसे पकड़ पाएंगे उससे देखने से पहले? यार माँ बाप के लिए तो सब कोई लाइक सब्सक्राइब करता है। आज देखते हैं आज दिल से अपने माँ बाप के लिए कौन लाइक सब्सक्राइब करता है, वो भी दिल से। यार तभी ये लड़का दौड़ते दौड़ते जा रहा था और रास्ते में एक पत्थर आता है, उसी में लड़ जाता है और ये लोग पकड़ ले जाते हैं उसको।